हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे एग्जाम्पल प्रॉब्लम्स ऑन बोट्स एंड स्ट्रीम्स एंड रिलेटिव स्पीड। तो पहले देखते हैं प्रॉब्लम ऑन बोट्स एंड स्ट्रीम्स। तो इन प्रॉब्लम्स में क्या होता है कि जो रिवर की स्पीड है और जो बोट की स्पीड है वो अलग अलग होती है, लेकिन क्योंकि रिवर की भी स्पीड है और बोट की भी स्पीड है तो इसलिए जो एक्चुअल स्पीड होती है वो अलग हो जाती है। तो अगर हम डाउन स्ट्रीम जा रहे हैं, मतलब जो फ्लो ऑफ रिवर है और जो डायरेक्शन ऑफ बोट है वो सेम है, तो अगर बोट का स्पीड x है और रिवर का जो स्पीड है वो y है, तो एक्चुअल स्पीड जिससे बोट ट्रेवल करेगा वो हो जाएगा x प्लस वाई। और अगर हम अपस्ट्रीम जा रहे हैं तो जो बोट का स्पीड है x और जो रिवर का फ्लो है y, वो अपोजिट डायरेक्शन में है, तो जो बोट का एक्चुअल स्पीड हो जाएगा वो x माइनस वाई हो जाएगा। तो आइए देखते हैं एक एग्जाम्पल जो पिछले साल के कैट में पूछा गया था। अ मैन ट्रेवल्स बाय मोटर बोट डाउन अ रिवर to his office and back with the speed of the river unchanged. If he doubles the speed of his motorboat, then the total travel time gets reduced by 75%. The ratio of the original speed of the motorboat to the speed of the river is, तो हमें अगर स्पीड ऑफ मोटरबोट x है और स्पीड ऑफ रिवर y है, तो हमें यहाँ पे x अपॉन y निकालना है। तो अगर हम अपस्ट्रीम जा रहे हैं तो अगर हम डाउनस्ट्रीम जा रहे हैं तो हमारी स्पीड हो जाएगी x प्लस वाई, और अगर हम अपस्ट्रीम जा रहे हैं तो हमारी स्पीड हो जाएगी x माइनस वाई, जो एक्चुअल स्पीड होगी बोट की। और डिस्टेंस दोनों केस में सेम रहेगा, क्योंकि हम जो डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हैं वो रिवर के अक्रॉस जा रहे हैं, तो उसको हम l यहाँ पे डिस्टेंस को मान ले रहे हैं। तो हमारा अगर स्पीड इज इक्वल्स टू डिस्टेंस अपॉन टाइम का फॉर्मूला लगाते हैं तो अपस्ट्रीम जाते समय होगा x प्लस वाई इज इक्वल्स टू एल अपॉन टी डी। टी डी यहाँ पे अपस्ट्रीम का स्पीड है और x माइनस वाई इज इक्वल्स टू एल अपॉन टी यू। टी यू यहाँ पे अपस्ट्रीम वापस आने का टाइम है। तो हमारा टोटल टाइम हो जाएगा ट्रेवल ऑफ डाउन स्ट्रीम प्लस ट्रेवल ऑफ अपस्ट्रीम, टी यू प्लस टी डी, और हमें मिल जाएगी अपनी इक्वेशन 1। सिमिलरली जो दूसरा केस है जिसमें इन्होंने बोला है कि हम स्पीड ऑफ बोट को डबल कर देंगे, तो यहाँ पे टाइम रिड्यूस हो जाता है 75% से। तो मतलब अब टाइमिंग है 0.25 टी यू प्लस टी डी। तो यहाँ पे हम फिर से स्पीड इज इक्वल्स टू डिस्टेंस अपॉन टाइम का फॉर्मूला लगा के अपनी इक्वेशन 2 निकालेंगे, जो कि यहाँ पे हमें x को 2x से रिप्लेस करना पड़ेगा, क्योंकि मोटर बोट की स्पीड उन्होंने डबल कर दी थी। और जो हमें इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को डिवाइड करके इक्वेशन मिलेगी, उसे सॉल्व करके x अपॉन y निकालना है अब हमें, जो कि हमारा आ जाएगा √7/2। अब हम देखेंगे रिलेटिव स्पीड का एग्जाम्पल प्रॉब्लम। रिलेटिव स्पीड क्या होती है फ्रेंड्स? रिलेटिव स्पीड इज द स्पीड ऑफ एन ऑब्जेक्ट इन मोशन विद रिलेशन टू अनदर ऑब्जेक्ट विच माइट ऑल्सो बी इन मोशन। तो इसका मतलब क्या है, अगर एक ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है और दूसरा ऑब्जेक्ट भी मूव कर रहा है, तो जो हम पहले ऑब्जेक्ट पे बैठ के दूसरे ऑब्जेक्ट की स्पीड देखेंगे वो उसकी एक्चुअल स्पीड नहीं होगी, बल्कि हमारे हिसाब से उसकी रिलेटिव स्पीड होगी। तो यहाँ पे हमें प्रॉब्लम्स में उसको कैसे हैंडल करना है, अगर दो ऑब्जेक्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हो, चाहे एक दूसरे की तरफ चाहे एक दूसरे से बाहर की तरफ, तो अगर वो they are moving towards each other और away from each other but in opposite direction, मतलब उनकी जो डायरेक्शन है वो ऑपोजिट है, तो एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट की जो स्पीड है वो दिखेगी u प्लस वी, अगर u और v उनकी एक्चुअल स्पीड्स हैं। और अगर दो ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में आ रहे हो, मतलब एक दूसरे की तरफ ही आ रहे हैं, तो उनकी जो स्पीड एक दूसरे को दिखेगी, मान लीजिए एक ऑब्जेक्ट की स्पीड u है और दूसरे की v है, तो उन्हें u माइनस वी या v माइनस u दिखेगी। तो आइए इसका एक एग्जांपल देखते हैं। टू ट्रेन्स ऑफ लेंथ 400 मीटर एंड 600 मीटर हैव द स्पीड ऑफ 36 किलोमीटर पर आवर एंड 54 किलोमीटर पर आवर रिस्पेक्टिवली। इन व्हाट टाइम विल द ट्रेन बी एबल टू कंप्लीटली पास ईच अदर, गिवन दैट द ट्रेन्स आर मूविंग इन द सेम डायरेक्शन विद द फास्टर ट्रेन अप्रोचिंग द स्लोअर द ऑपोजिट डायरेक्शन। तो यहाँ हम पहला केस देखते हैं, जब एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं और फास्टर ट्रेन स्लोअर ट्रेन को अप्रोच कर रही है। तो यहाँ पे जो फास्टर ट्रेन होगी उसकी स्पीड
हो जाएगी 54 माइनस 36, क्योंकि हमें एक ट्रेन ऑलरेडी 36 की स्पीड से मूव कर रही है और दूसरी 54 की स्पीड से, तो जो रिलेटिव स्पीड निकलेगी यहाँ पे वो 18 किलोमीटर पर आवर होगी। और जो डिस्टेंस उसके ट्रेवल करना होगा एक ट्रेन को ओवरटेक करने के लिए, वो होगा उस स्मॉल ट्रेन की जो लेंथ है प्लस उसकी खुद की लेंथ, ताकि वो उसके आगे निकल जाए पूरी तरीके से, जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है इट हैज़ टू पास कम्प्लीटली। तो जो लेंथ होगी वो होगी 400 मीटर प्लस 600 मीटर इक्वल्स टू 1 किलोमीटर। तो हम स्पीड इज इक्वल्स टू डिस्टेंस अपॉन टाइम लगाएंगे। यहाँ पे स्पीड रिलेटिव स्पीड है, ये ध्यान रखना है हमको। तो हमारा आंसर आ जाएगा 1/18 आवर्स और 200 सेकेंड्स। इन सेकेंड केस व्हेन बोथ द ट्रेन्स आर मूविंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन। तो अब एक ट्रेन और दूसरी ट्रेन आमने सामने से आ रही हैं, तो इनको एक ट्रेन को दूसरे की रिलेटिव स्पीड हम निकालेंगे ऐड करके। तो 54 प्लस 36 इज इक्वल्स टू 90 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पे भी जो डिस्टेंस एक ट्रेन को ट्रेवल करना होगा दूसरी को कम्प्लीटली ओवरटेक करने के लिए, वो होगा 400 मीटर प्लस 600 मीटर। क्योंकि पहले जब एक दूसरे की दिशा में आ रही हैं तो वो एक दूसरे को कवर करेंगी, फिर अपनी लेंथ भी कवर करेंगी, तो दोनों की लेंथ कवर करनी पड़ेगी, तो हो जाएगा 1 किलोमीटर। तो फिर से हम यहाँ फॉर्मूला लगा के टाइम निकालेंगे तो आएगा 1/90 आवर्स या फिर 40 सेकेंड्स। तो थैंक यू फ्रेंड्स, ये थे टाइम, स्पीड, डिस्टेंस के रिलेटिव स्पीड और बोट्स और अपस्ट्रीम के क्वेश्चन जो कि पिछले साल के कैट में आए थे, और कुछ और भी एग्जाम्पल मैंने सॉल्व कराए। तो ये बहुत ही एक सिंपल टॉपिक है, इस पे आप प्रैक्टिस कीजिए, और आपको कोई डाउट आए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स लिख दीजिए, मैं उन्हें सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। थैंक यू फ्रेंड्स।